हम लोग वेंटिलेटर का एक प्रोजेक्ट लिए थे जो हम लोग कोशिश करके 3 दिन में बनाए हैं। हालांकि हमारे पास कुछ आइटम्स नहीं थे तो हम लोग जुगाड़ मैकेनिज्म से बनाए थे, लेकिन अभी नाउ दिस इज फुल्ली वर्किंग। ये हमारा एम्बू बैग है। एम्बू बैग को प्रेस करके हम लोग ऑक्सीजन इसमें से मास्क से अब पेशेंट को डालेंगे और जिसको हम एक्सटेंड कर देंगे एक एक्सटेंशन वायर से, जो कि उसके पास पहुंच सके। ये ऑक्सीजन सिलेंडर है विद द रेगुलेटर एज वेल एज प्रेशर गेज। एक्चुअली पेशेंट को कितना ऑक्सीजन जाएगा ये इस बात पे डिपेंड करता है ये कितना इसको प्रेस करे, जो कि इस बटन से हम लोग घुमा के इसको कंट्रोल कर सकते हैं। यदि हम इसको तेज करना चाहेंगे तो वो तेज हवा जाएगा, ऑक्सीजन जाएगा, और यदि इसको हम कम करना चाहेंगे तो कम ऑक्सीजन जाएगा। ये पूरा हमारा सिस्टम है। इमरजेंसी स्विच भी है हमारे पास इसमें, जो कि हम लोग एक पेशेंट को भी सप्लाई कर देंगे, एक डॉक्टर को भी सप्लाई करेंगे। एक प्रोटोटाइप है ये, और इसको मेन बनाने में भूमिका हमारे गुड्डू जी का है, टीटीएस, जो सुनील जी का है, राजीव है, रतन, नीरज कुमार, उत्तम, परवीन और चंदन।